एक लकड़हारा जंगल से लकड़ियां काटकर गुजर बसर करता था। एक दिन पेड़ काटते समय उस पर एक पक्षी बैठा था। उसने लकड़हारे से कहा, कृपया मेरा घर मत उजरवो। लकड़हारे ने दया दिखाकर पेड़ छोड़ दिया। पक्षी ने आभार जताया और कहा, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। अगले दिन पक्षी उड़कर गांव के साहूकार के पास गया और लकड़हारे की गरीबी बताई। साहूकार ने लकड़हारे को कुछ पैसे दिए और उसका जीवन सुधर गया। लकड़हारा हमेशा उस पक्षी का शुक्रगुजार रहा। और किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो।